अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। बहुत ही बेस्ट रेमेडी लेकर आ रही हूँ। अगर आपको खांसी, बच्चों को खांसी, बड़ों को खांसी है, ठंड लग जाती है, नज़ला होता है, पेट में गैस हो जाती है बच्चों को, या टमी पेन हो जाता है, उसके अलावा चेस्ट बाउंड जिसमें सीना भारी हो जाता है, अगर ये कोई भी अलामत आपको है ना, तो बस आप इस रेमेडी को फॉलो करें और जी इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा इससे। और सबसे पहले यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है, जो कि लाजमी होना चाहिए हर घर में। उसके बाद मैंने यहाँ 8 से 10 लहसुन को छिलके समेत कुचल लिया था। 1 चम्मच भर के अजवाइन डाल दी है, हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और नमक डाल रही हूँ। हल्दी और नमक जो है ना, हमारे सीने की जो ठंड है ना, उसको ख़त्म करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। उसके अलावा जो सीने में तकलीफ़ होती है ना, उसको भी हल्दी खींच लेती है। यहाँ मैंने डाला है जायफल पाउडर। एक जायफल लेके उसको पीस लिया, उसका पाउडर डाल दिया। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स मस्ट हैं। इसमें से कोई भी एक इंग्रेडिएंट हमें मिस नहीं करना। चूल्हे पे अच्छे से इस तेल को पका लेंगे। पका लेने के बाद लहसुन को इसमें जला देंगे। लहसुन को मैंने छिलके समेत डाला है। देसी लहसुन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है अगर हम देसी लहसुन इस्तेमाल करेंगे तो। इसको यहाँ पका लेने के बाद लहसुन को जला देंगे। जलाने के बाद इस ऑयल को मैं ठंडा करूँगी और किसी भी बर्तन में, साफ़ बर्तन में छान लूँगी। ठीक है, हमेशा जो है ना, ऑयल्स बनाने के लिए कोई भी रफ़ पतीली इस्तेमाल किया करें, क्योंकि अक्सर पतीलियाँ ब्लैक पड़ जाती हैं ऑयल से ना। तो जी ये देखें, अब मैंने इसको अच्छे से छान लिया। अब इसका प्रोसेस कुछ इस तरह है। बच्चों की मालिश हमें मस्ट करनी है, बट नाफ में तेल हमें इस तरह से लगाना है और क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको अच्छे से जो है ना, नाफ के अराउंड हमने यूज़ करना। और अगर पेट में दर्द है तो इस तरीके से हम एल शेप में बच्चों की मालिश कर देंगे। और जी ये है सबसे बेस्ट पॉइंट, जो पैर का है, तलवे में तेल लाजमी लगाना है। दोनों फिंगर्स के बीच में ऑयल लगाना है, ताकि बच्चे बहुत रिलैक्स से फ़ील करें। बच्चों को गैस्ट्रिक पेन नहीं होगा अगर आप लोग डेली इस रेमेडी को यूज़ करेंगे। बच्चों के नाक में ये तेल सोने से पहले ज़रूर डालें, बच्चे को सुकून मिलेगा और बच्चा आराम से सोएगा। ये रेमेडी 6 माह से लेके बड़े बच्चों तक के लिए है। ये तमाम ख़वातीन कर सकती हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैंने शहद लिया, दूसरा स्टेप है ये मेरा। उसके बाद मैं यहाँ क्या करती हूँ, जायफल को पीस के शहद में रख लेती हूँ बच्चों के लिए, और बच्चों को ये खिलाती हूँ आधा चम्मच लाजमी। इससे क्या होगा, बच्चों की सेहत बहुत अच्छी हो जाएगी। और साथ ही बच्चों का जो सीना है ना, उसमें ठंड नहीं बैठेगी, क्योंकि इतनी सर्दियों का टाइम है, इवेंट्स होते हैं, बाहर आना जाना होता है, बच्चे बहुत जल्दी ठंड को इनहेल कर लेते हैं। हवा अपने अंदर जो नाक से और मुँह से उनको जाती है। और एक लाज़मी बात, बच्चों को कैप्स ज़रूर लगाएं, मास्क उसके साथ लाज़मी इस्तेमाल करें, क्योंकि नाक से और जो है ना, माउथ से बहुत जल्दी ठंड इनहेल होती है बच्चों के अंदर। तो इस चीज़ को ज़रूर रिकवर कीजिए। थर्ड स्टेप है एग। बॉयल एग यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखें, मैंने इसमें जर्दी को ज़्यादा नहीं पकाया है, यानी कच्चा पक्का एग रखें और बच्चे को ये खिलाएं, इसकी जर्दी खिलाएं। इससे क्या होगा, बच्चे के अंदर जो ठंड है ना, वो नहीं बैठेगी, बच्चे का सीना भी साफ़ रहेगा और बच्चा हेल्दी भी रहेगा। तो जनाब, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफ़िज़।